जस्ट लव माई खेत। अपने बॉल ठीक करो मेरे खेत। हाँ अब ठीक है। अटेंशन! कौन है? हम अंग्रेजों के जमाने के तोते हैं। हाँ? जरा तुम्हारी आंखें तो दिखाना। ये देखो। लगता है ये मेरा कोई रिश्तेदार है। कुछ खाओगे मेरे दूर के रिश्तेदार? हाँ, ये देखो। आओ, इसे खाओ, आओ, खाओ। हम अंग्रेजों के जमाने के तोते हैं, फेंका हुआ खाना नहीं खाते हैं। अभी आया। आज मेरे दूर के रिश्तेदार को खिलाऊंगा मेरी फेवरेट कुकीज। हो गया, ये लो, ये मेरी फेवरेट कुकीज है। आहा, हम अंग्रेजों के जमाने के तोते हैं, फेंका हुआ खाना हम कभी कभी खा भी लेते हैं। खा लूं? इसमें पूछना क्या? बस बिल्ला इतना भुलक्कड़ हो गया है कि डाल पर बैठे अजनबी तोते को अपना रिश्तेदार समझ रहा है। अच्छा है, तुम्हारे लिए कुकीज की लाइन लगाई है तो हम लाइन से खाते जाएंगे। कितना प्यारा रिश्तेदार है मेरा। ये आखिरी निवाला है, ये भी खा जाऊंगा। ये तो मस्त फॉरेनर पोपट लगता है बाबा। ये पोपट को अगर कुकीज मिल रहा है तो मेरे फॉरेनर पोपट बनने पे मेरे को भी मिलेगा। चल पपलू, काम पे लग जा। इतनी रात को इसको कौन सा काम आ गया? गुड नाइट, गुड नाइट। ये तूने मेरी नकल की? तूने मेरी नकल की? यही है मेरा सच्चा दोस्त, सच्चा रिश्तेदार। फॉरेनर पोपट, मैं अभी फॉरेन से लैंडिंग किया बाबा, और तेरा फेदर लेके वापस टेक ऑफ भी करूंगा। हम अंग्रेजों के जमाने के तोते हैं और चोरों को बहुत कड़ी सजा देते हैं। ये जिग्सो पजल किधर से आया? मैं हूं ना बाबा। तुम लोग हंसो, लेकिन मेरे को पंख मिल गया रे बाबा। चुप हो जाओ। मुझे पता है सुबह हो गई, लेकिन मुझे और सोना है। हाँ चुप हो जाओ। हाँ रुका नहीं। ओह तो ये तुम हो। तोता तो किसी भी चीज की नकल कर सकता है। कमाल है, इसका मुंह बंद नहीं होता, मैं कान बंद कर लेता हूँ। ए तुम, अब प्लीज फ्लश की आवाज मत निकालना। गुड बॉय। चलो हम फुटबॉल खेलते हैं। जाओ, जाके बॉल लेके आओ। हम नहीं जाएंगे। ठीक है, मैं ही जाता हूँ। और मैं आता हूँ रे। ये फॉरेनर पोपट को अपने साथ लेके जाता हूँ रे बाबा। मिल गई बॉल, मिल गया पोपट। ओए, छोड़ दो, जाने दो। अरे ये पोपट ने तो मेरे को उठा लिया रे बाबा। ये फॉरेनर पोपट तो बहुत फास्ट है रे, लेकिन पपलू कॉकरोच उससे भी फास्ट है। लगे रे बाबा। छोड़ दो, इस जाली में मछली को फंसाओ, मुझे नहीं। मेरे को घास मत खिला। आई एम 100% नॉन वेजिटेरियन कॉकरोच रे बाबा। छोड़ मुझे, वरना तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। बहुत हुई खेल कूद, अब खाना टाइम। रुक जाओ। तू भी रुक जा रे। मैं नहीं रुकूंगा, मैं तुम्हें पहुंचाऊंगा। पहुंचा दिया रे बाबा। पपलू को कीड़ा बना दिया बीड़ू, लेकिन मेरे को एक और मिल गया रे बाबा। आई जस्ट लव गार्डनिंग। हाँ, सुंदर सफेद बिल्ली। ओह ओकी, हाय। तुम तो मुझे जानती हो अजनबी बिल्ली, अब इससे मिलो। हेलो हेलो। ओह वाओ, अब मैं ट्राई करती हूँ। हेलो हेलो। कितना मजेदार है ना ये। थोड़ा पेट खराब है अजनबी बिल्ली। अजनबी बिल्ली? अजनबी बिल्ली बोलने पर गुस्सा क्यों हो गई? I just love बटाटा छीलना and I love पोपट से पंख छीलना। कौन बोला? मैं बोला और पंख भी गया। आहा, हमारे कानून कमरे में चारों तरफ फैले हुए हैं। हमें पता है प्योर इसी गमले में है। तो कौन सा सुपर फास्ट प्लेयर भेजा रे बाबा? पूरी बॉडी शेव करने वाला।
बॉडी के साथ साथ कपड़ा भी शेव हो गया ना, लेकिन पंख मिल गया ना बाबा। जब मैं छोटा बच्चा था, छोटी चड्डी पहनता था। इस रिश्तेदार ने तुम्हारे नाक में दम कर दिया है। तुम सो जाओ, मैं जा रहा हूँ। मुझे इस रिश्तेदार से छुटकारा पाना है। ये क्या? तोता लाओ, इनाम ले जाओ। मैं आ रहा हूँ। तू चल मेरे साथ। हाँ, अब ये रिश्तेदार भी चला जाएगा और इनाम भी मिल जाएगा। वाह क्या बात है। बताना ही बिल्ले को क्या इनाम मिलेगा। तू हॉर्न मत बजा। किसको इतनी चर्बी आई है? चुप करो, चुप करो। और खजूर, क्या हुआ भाई साहब? हॉर्न काय को बजा रहा है? गलती से बजा दिया। बाहर निकल, गलती से तेरी बैंड बजाता हूँ। लगता है यही जगह है। यहाँ बैठ के इनाम का इंतजार करते हैं। यहाँ बैठ के इनाम का इंतजार करते हैं। अरे मेरा प्यारा तोता, तुम्हारे वास्ते हम कितना रोता। डिकरा, ये तुम्हारा इनाम होता। हाँ, हम घर जाके सोता। मेरे प्यारे कुकीज, अब मैं इन्हें अकेले खाऊंगा। हाँ? मैं भी पपलूवाड़ी का तोता है ना, मेरे को भी मस्त खाने को दे दे रहा बाबा। ये लो, लगता है ये भी मेरा कोई दूर का रिश्तेदार है। ये क्या बिल्लू? लक्कड़ बिल्ले ने पपलू पोपट को अपना रिश्तेदार मान लिया। पपलू को खाना, आप उन भूखा।